कितने फीसद लोग जमाई लेते हुए अजीब अजीब आवाजें निकालते हैं? कितने फीसद लोग जमाई लेते हुए अजीब अजीब, जमाई मतलब यौन करते हुए अजीब अजीब करके निकालते हैं लोग, वो कितने फीसद लोग जमाई लेते हुए अजीब अजीब आवाजें निकालते हैं? मैं इमाद से पहले पूछूंगा। 40%। 40% इमाद ने कहा 40%। रजाक भाई 10%। 10% लोग अजीब अजीब आवाजें निकालते हैं। 10% पे इमाद भाई को रजाक भाई को लॉक कीजिए, इमाद को लॉक कीजिएगा। 40% पे मैं पहुंचूंगा मोइन खान के पास। मोइन भाई 25%। 25% पे मोइन भाई को लॉक कीजिएगा और मैं खेलूंगा 30% के ऊपर। बिल्कुल खराब खेल रहा हूं मैं। 30% में मुझे लॉक कर दीजिएगा, ठीक है? अब देखते हैं अवाम की राय। मोइन भाई, मुझे लगता है लोग आवाजें कम निकालते हैं इसके अंदर, इसीलिए थोड़ा सा लो रखा है, कोशिश यही की है। रजाक भाई लेकिन बहुत अच्छा खेल रहे हैं, मतलब सबसे अलग चल। इमाद का क्या है? इमाद ने 40% का है। ओह, इमाद सबसे ऊपर है। 38%। शुक्ला भाई अभी बाहर गए थे ना। मैंने क्या कहा था? Thank मैंने you यार, 30% जो कहा भी था, था। लेकिन इमाद जीत गया। नहीं नहीं मुइन भाई, आज मैंने आपको बताया आज बहुत एग्रेसिव खेल रहे हैं लड़के।